तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एसी लॉक आरडी के बारे में। इसमें ओमिप्राजोल और डोमपेरिडोम नाम का सॉल्ट अवेलेबल होता है। कैडिला फार्मास्यूटिकल्स द्वारा यह दवाई बनाई जाती है। 85 रुपए इसकी एमआरपी है 15 टैबलेट्स की। 5 रुपए पर टैबलेट ये हमें मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाता है। हमें कभी भी सीने में जलन हो रही हो, एसिडिटी हो, इनडाइजेशन हो रहा हो, मतलब कि खाना हजम नहीं हो रहा हो, पेप्टिक अल्सर हो, ब्लोटिंग हो रही हो या कच्ची डकारें आ रही हो, उस दौरान हम एसी लॉक आरडी टैबलेट का यूज कर सकते हैं। हमें इससे काफी अच्छा आराम मिलता है।